आज हम बनाने जा रहे हैं विंटर स्पेशल हर्बल टी। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। पहले लेंगे 1 कप पानी, उसमें डालेंगे पुदीना, अदरक, गीली हल्दी और दालचीनी। अच्छे से मिक्स कर देंगे और कवर करके इसको 2 से 3 मिनट के लिए पकने देंगे और हमारी हर्बल टी रेडी है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको ये कैसी लगी। इट्स so रिफ्रेशिंग, यू मस्ट ट्राई इट।